कोरोना वायरस के बढ़ने के कारण मेडिकल कॉलेज प्रशासन ने सख्त कदम उठाया है। खांसी जुकाम व अन्य वायरल से पीड़ित मरीजों के लिए अलग से व्यवस्था की गई है। संक्रमण ना फैले इस कारण एमबीएच अस्पताल में रैन बसेरे में खांसी जुकाम से पीड़ित मरीजों के लिए अलग से ओपीडी की व्यवस्था की। अलग ओपीडी रहने से अस्पताल के अंदर आने वाले अन्य मरीजों में संक्रमण नहीं फैलेगा। गौरतलब है कि अस्पताल के अंदर कमरा नंबर 109 में पहले खांसी जुकाम से पीड़ित मरीजों के लिए अलग से व्यवस्था की हुई थी, लेकिन इसे बदल कर बाहर की तरफ रैन बसेरे में किया है। अधीक्षक ने बताया है कि अब रैन बसेरे में मरीजों के लिए पर्ची, परामर्श व काउंटर भी लगा दिए गए हैं। मरीज इसी जगह से पर्ची कटवाएगा और डॉक्टर को दिखवाएगा। रैन बसेरे पहले सैंपल कलेक्शन का काम करते थे।